एक दिन एक छोटा सा कछुआ सड़क पार कर रहा था। तभी सामने से एक तेज रफ्तार ट्रक आ रहा था। ट्रक ने कछुए को कुचल दिया और तेजी से चला गया। ये दृश्य पास में बैठी एक बिल्ली ने देखा। बिल्ली तुरंत दौड़कर आई और घायल कछुए को अपनी पीठ पर बैठाकर अपने घर ले गई। उसने कछुए का इलाज किया, उसे दवा लगाई और खाने को कुछ दिया। जब कछुआ थोड़ा ठीक हुआ तो बिल्ली उसे समुद्र के किनारे ले गई और पानी में छोड़ दिया ताकि वो पूरी तरह से स्वस्थ हो सके। चली और समुद्र की लहरें उफान पर थीं। बिल्ली उसी समुद्र के पास थी और अचानक लहरों में बह गई। वो खुद को बचाने की कोशिश कर रही थी, लेकिन तूफान बहुत जोरदार था। तभी वही कछुआ पानी से बाहर आया, लेकिन ये कोई आम कछुआ नहीं था। अब ये एक विशाल समुद्री वही छोटा कछुआ है जिसे उसने बचाया था। बिल्ली भावुक हो गई और कछुए को गले से लगा लिया, लेकिन